आयुर्वेद में धूपन चिकित्सा बताई हुई है, तो धूपन चिकित्सा आप एज अ प्रिवेंशन या प्रिकॉशन भी कर सकते हैं, या तो फिर आपकी ट्रीटमेंट के लिए भी आप कर सकते हैं। प्रिकॉशन के लिए यानी अगर आपको उस सीजन में या सीजन चेंज में आपको हमेशा इन्फेक्शन का चांस रहता है, तो आप घर में ये धुआं जला सकते हैं। इसके लिए सिंपल हल्दी अजवाइन का धुआं भी आप कर सकते हैं। अगर आपके पास धूपन पात्र वगैरह नहीं है तो सिंपल तवे पे भी तवा गरम करके उसके ऊपर आपने अजवाइन डालना है। जब भी अजवाइन का धुआं आने लगे तब आपने उसके ऊपर हल्दी का पाउडर डालना है और इसको सूंघना है। तो ये आयुर्वेद में बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट बताई हुई है। आपको जो बार बार तकलीफ हो रही है, इन्फेक्शन हो रहा है, इसको कम करने के लिए ये एज अ मेडिसिनल स्मोक है, तो इसका प्रयोग भी आप ज़रूर करें।